अभी हम पहुंच गए हैं पुल घाट में। आप सोच रहे होंगे कि आज हम कहाँ जा रहे हैं। आज हम जा रहे हैं गाइस बाइक की सर्विस करवाने। आपको पहले ही बताया था कि रास्ते की हालत बड़ी ख़राब होती है। जब रास्ते की हालत ख़राब होती है तो आपकी जो बाइक है, व्हीकल है, उसकी हालत ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाती है, सर्विस मांगती है। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये सब्जी मंडी है। बात आपको मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे ये सड़कें चौड़ी हो रही है, 4 लेन का काम हो रहा है। मनाली किरतपुर हाईवे पे हैं इस टाइम हम, और सड़कें हो रही है चौड़ी, और सामने आएगी अभी रानी की बॉडी। ये है, देखो रानी की बॉडी। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि हिमाचल में पानी के स्रोतों की कोई कमी नहीं है, और रानी की बॉडी भी उनमें से एक है। हमें भराना पड़ेगा पेट्रोल आप देख सकते हैं बहुत ही कम है। तो चलते हैं, टंकी करवाते हैं जल्दी से। अब हम लोग पुल सामने आ गया है अपना पेट्रोल पंप, लेफ्ट ले लेंगे। टंकी करा ली है हमने फुल, और अभी जा रहे हैं हम अपनी बाइक की सर्विस करवाने। बहुत टाइम हो गया था गाइस, सोच रहा था कि बाइक की सर्विस करवाऊंगा, लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा था। आज थोड़ा सा टाइम निकाला है और पहुंच रहे हैं हम सर्विस करवाने बाइक की। ये देख लो गाइस, कई बार जो है कितना रिस्की हो जाता है यहाँ पे ड्राइव करना। आपको कई बार पता नहीं लगता कि कब सामने से गाड़ी आ जाए। तो सड़क पे तो ऐसा रहता है कि अपनी सेफ्टी अपने हाथ में होती है। ये देखिए एम्बुलेंस आ गई है आगे। अभी हम पहुंच गए हैं अपने सर्विस सेंटर। यहाँ करवाएंगे हम अपनी बाइक की बढ़िया सी सर्विस। Two hours later. तो दोस्तों, हमने करा ली है बाइक की सर्विस कंप्लीट। अभी जाएंगे हम अपने घर को। उससे पहले जाएंगे हम बाज़ार में। यार एक बात तो है, सर्विस के बाद बाइक चलाने में जो स्मूथनेस आती है बाइक ड्राइव की, तो उसकी बात ही कुछ और होती है। जितने भी खड्डों से ये खड़ खड़ की आवाज़ होती है, सारी एक सर्विस में ठीक हो जाती है। मैं भी अपनी बाइक की सर्विस टाइम टू टाइम करवाता रहता हूँ। जब मुझे लगता है कि यार अब ये सर्विस मांग रही है, तो मैं इसकी बिल्कुल बिना डिले किए बाइक की सर्विस को करवा देता हूँ। हैप्पी बाइक हैप्पी लाइफ। हम बाईपास रोड लेंगे यहाँ पे एंटर होने के लिए।
ये ले रहे हैं गाइस हम बाईपास रोड, कुल्लू मनाली हाईवे पे मंडी का बाईपास है ये। यार ट्रैफिक तो काफ़ी बढ़ गया, आप देख सकते हैं कि कितने ट्रक चले हुए हैं, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक अब जो है वो आ रहा है दिन पे। ट्रकों को यार यहाँ पे ओवरटेक करना एक बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। सड़कें उतनी चौड़ी नहीं होती जितने चौड़े ट्रक होते हैं, तो इनसे ओवरटेक करना यार बहुत टास्क हो जाता है, खासकर जब दूसरी साइड से ट्रैफिक ज़्यादा आ रहा हो। कुछ नहीं कर सकते, बस वेट कर सकते हैं। देख सकते हैं आप यार कितना ट्रैफिक आ रहा है, कितना ट्रैफिक है। अब देखता हूँ ओवरटेक करके।